परेशानी भी फितरी है। देखिए, ये ह्यूमन नेचर है, इसके लिए हम स्पेस छोड़ें और हम लोगों को एक हौसला दे रहे हैं कि हम जहां जहां हुकूमत कह रही है कि ये ज़रूरी है, मैंडेटरी है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, वहां आपको करना पड़ेगा। और वो इलाके कोस्टल एरियाज हैं जिनका कल हमने आपको बताया, ठट्टा, सुजावल, मलीर और बदीन। अब मलीर पर भी आ गया है कराची के इलाकों में कि हम उनको भी उनकी भी बचत कर लें बर वक्त। तो ये सब हो चुका है। एंड इस हवाले से ये भी ज़रूरी बात है कि जो कराची शहर में मैं देख रही हूँ, बहुत से शहरों में वॉलंटरी इवैक्यूएशंस हो रहे हैं, उनमें बहुत पैनिक के मैसेजेस आ रहे हैं। लोगों को परेशान और पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। मैं फिर कहूँगी, हम भी सिंपथाइज और समझते भी हैं इस पैनिक को, ये एक फितरी बात है। लेकिन हमारी तरफ से आपको अश्योरेंस होना चाहिए, हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत सिंध, हुकूमत बलूचिस्तान, सारे मुतल्लिका इदारे, NDMAs, DDMAs, PDMAs, सबसे और सूबाई हुकूमतों से कि हम आपके साथ हैं। जो हम कह रहे हैं वो आपकी ज़ाती और इज्तिमाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। पब्लिक सेफ्टी हमारा अव्वल इस वक्त प्रायोरिटी है और लोगों की जानें बचाना। ये मैं बार बार कहूँगी क्योंकि लोग निकल के इवैक्यूएशन नेट से बाहर जा रहे हैं। ख़ासतौर से फिशरमैन की इत्तला आ रही है, लोग बीचेस, वॉर्व्स, फिशरमैन्स वॉर्व्स, इस तरह की जेटीज़, क्रीक्स और समंदरी इलाकों से प्लीज़ दूर रहें। कोई दुनिया में इतने पॉपुलेशंस को जोर ज़बरदस्ती पुलिसिंग नहीं कर सकता। हमारे सारे एहलकार, रेंजर्स से पुलिस तक एंड 5 कोर लॉ इन्फोर्समेंट इस वक्त मसरूफ़ है और मुतहर्रिक है डोर टू डोर इवैक्यूएशंस करने में। कुछ किश्तियों के ज़रिए कर रहे हैं, आपने कुछ तस्वीरें भी देखी होंगी, इसमें पुलिस के एहलकार हैं। सब इस वक्त ओवर स्ट्रेच में हैं लोगों की पीसफुल, पुरअमन, कंफर्टेबल, जितना कंफर्टेबल हो सके इवैक्यूएशन करने में। और कोशिश अब ये होगी, नेक्स्ट स्टेजेस हम कर रहे हैं, उसकी भी मीटिंग्स करेंगे, वो हम बाद में आपके साथ, राइट नाउ 2 दिन हम आपके साथ सिर्फ ये अलर्ट शेयर करेंगे जो तूफ़ान के आने की, उसके प्री अरेंजमेंट्स की और उसके और एहतियाती तदाबीर जो पब्लिक ने और जनरल पॉपुलेशन ने अपनी तरफ से बरतना है। ये बहुत अहम है। अभी आप सिविल और मिलिट्री इंतज़ामिया के साथ जितना कोऑपरेट करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। देखिए, जान है तो जहान है। और इसी तरह प्राइम मिनिस्टर का भी पैगाम है कि उन्होंने एक कमेटी बना दी है जिसकी कन्वीनिंग मैं कर रही हूँ। उसका आज भी फिर मीटिंग होगी, शाम को फिर ब्रीफिंग होगी और जो भी अलर्ट्स हमने आपके ज़रिए, मीडिया के ज़रिए लोगों को तक पहुँचाने हैं, हम पहुँचाते जाएंगे। एयरक्राफ्ट मैंने कोस्टल एरियाज़ की मूवमेंट की अभी और भी बात बताएंगे। शिपिंग ज़्यादातर अपने एक शेड्यूल, अब उसका शेड्यूल मोस्टली सस्पेंडेड है। उसके हवाले से कल भी पावर मिनिस्टर ने इतला की थी कि वो अपने अमले मुंतकिल कर रहे हैं कराची, जो बेस है कि पावर आउटेजेस में जितनी हम जो इंटरप्शंस होते हैं, जितना तातुल होता है, उसमें हम कमी तो ला सकें। कंप्लीट मैं नहीं समझती होगा, उनको इंस्ट्रक्शंस तो यही है प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, लेकिन कोशिश हो रही है दोनों सिंध गवर्नमेंट और पावर मिनिस्ट्री से और पेट्रोलियम से कि गैस सप्लाई और पावर सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी का जितना जारी हो सके हो। लेकिन ज़रूर आप लोग प्लानिंग करें, जिन जिन के पास जनरेटर्स हैं वो अपने घरों में डीजल रखें, बैटरी पैक्स वगैरह सब रखें। और फिर मैं कहूँगी कि 15 तारीख को मेरी नज़र में लोगों को अपने सेफ जहाँ जहाँ आप शेल्टर कर रहे हैं, चाहे आपका घर हो, चाहे कहीं और आप मुंतकिल हुए हों, चाहे आपकी नकल मकानी हुई, आप अपने और अपने चाहने वालों का, अपने फैमिलीज़ का ख्याल करें और कोशिश करें कि गैर मामूली एक्टिविटी बिल्कुल ना करें, घर से बाहर ना जाएं। 1-2 दिन है मुश्किल के जी, ये गुजर जाएंगे और कोशिश हमारी ये होनी चाहिए कि हौसले के साथ हम इस मुश्किल का सामना करें। अभी एयरक्राफ्ट के हवाले से हम शाम को एडवाइजरी देंगे फ़्लाइट्स की, लेकिन छोटे एयरक्राफ्ट के लिए अभी हम एडवाइस कर देंगे एयरपोर्ट्स को कि क्योंकि वो थोड़ा सा उनकी रिस्क ज़्यादा होती है। छोटे एयरक्राफ्ट के लिए हम एडवाइस कर देंगे एयरपोर्ट्स को जो हमारे साथ ऑनलाइन हैं
कि वो फ़िलहाल सस्पेंड कर दें अपना एयर ट्रैफिक। बाकी हम बताते चलेंगे क्या क्या हम और एक्शंस और लॉजिस्टिकल डिटेल्स भी अभी आपको 5 मिनट, मैंने तो ज़्यादा टाइम ले लिया, अब जनरल साहब भी थोड़ा आप डिटेल्स बता दें, मैंने बहुत छोड़ दी होंगी। जी प्लीज़ इधर आ जाइए थोड़ा सा। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेशनल कमेटी ऑन दिस इमरजेंसी साइक्लोन बिपरजॉय जो कल शाम से पहला सेशन हमने कल शाम 6 बजे किया और अपनी सिचुएशन को रिव्यू किया। इस पे तमाम जो एफर्ट्स इस वक्त कोऑर्डिनेटेड फॉर्म में पाकिस्तान गवर्नमेंट सिंध प्रोविंशियल लेवल के ऊपर कर रहे हैं। पीडीएमए एनडीएमए मिलकर जो डायरेक्शंस प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से कल दी गई थी कि तमाम डिपार्टमेंट, स्टेक होल्डर्स, फेडरल मिनिस्ट्रीज़ और डिवीजन्स अपने तमाम इंफॉर्मेशन अपने डिपार्टमेंट्स को भी इशू करें और देन अपने जो को पार्टनर्स हैं जिसमें हमने यूएन एजेंसीज़ को भी एक्टिवेट किया, अपनी जो लीड एनजीओज़ हैं पाकिस्तान की और इंटरनेशनल एनजीओ जो हमारे इलाके में काम कर रहे हैं, मोस्ट ऑफ देयर सीनियर रिप्रेजेंटेटिव्स दे आर आल्सो ऑलरेडी इन द एरिया। आज जो सुबह 11 बजे तक की जो सूरत हाल है वो उसी तरह की प्रोजेक्शंस पर है जो कल हमने प्राइम मिनिस्टर और नेशनल कमेटी के सामने अपनी टेक्निकल रिकमेंडेशन बताई थी। जो डायरेक्शन इस वक्त बिपरजॉय की पाकिस्तान और इंडिया के मुल्हिका इलाकों में वो तकरीबन उसी तरह है कि ये केटी बंदर और इंडियन गुजरात के साहिल के दरमियान इसका मेन लैंडफॉल होगा और ये तकरीबन कल सुबह और दोपहर के दरमियान किसी वक्त इसको टकरा सकता है। इस वक्त इसकी कैटेगरी इसी वक्त 3 एंड पार्टली लेस देन 3 है, जो उसको वेरी सवेयर साइक्लोनिक स्टॉर्म हम इसको कह रहे हैं। इस वक्त जो इसके अंदर विंड्स की स्पीड है वो तकरीबन 140 से 150 किलोमीटर पार आ रहा है, बट विंड गस्ट्स जो हैं या जो तेज़ हवाओं, तेज़ आंधी के झोंके हैं उसमें स्पीड तकरीबन 170 किलोमीटर पर आवर तक भी हो सकती है। इसका एरिया इस वक्त केटी बंदर और इंडियन गुजरात के दरमियान में है और इसका जो टाइम फ्रेम है उसी हिसाब से हमने कल एक बहुत बड़ी नेशनल एफर्ट के तौर पे पाकिस्तान आर्मी ने हेडक्वार्टर 5 कोर, पाकिस्तान रेंजर्स और हमने डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया जो ठट्ठा, बदीन, सजावल एंड बाकी जो मुल्का इलाके हैं उनके साथ भी मिलकर मलीर को भी एक्टिवेट किया और हमने कराची के जो अतराफ में जैसे जैसे इसका झुकाव मशरक़ और मज़ीद मशरक़ और जनूब मशरक़ की तरफ होता जाएगा, ज़्यादातर इसका जो स्प्रेड है वो इसी लाइन पर आने की तवक्को है। बट इसके अलावा जो हमारे कराची के जो इलाके हैं उसमें अर्बन फ्लडिंग का ख़तरा इस वक्त भी मौजूद है, जिसके लिए कमिश्नर कराची और तमाम डीसीज़ के साथ पीडीएमए, एनडीएमए और ये जो नेशनल ऑफिस है हमारा मुसलसल राब्ते में है। इसमें इस वक्त जो सूरत हाल है उसकी वहाँ पर हमारे कल 2 दिन के बाद तकरीबन 62,000 लोगों को महफूज मकामात पर ले जाया गया है इन तमाम डिस्ट्रिक्ट्स के, डिस्ट्रिक्ट सजावल, ठट्ठा और बदीन। इसमें से जो अभी तक हमारे पास रिपोर्ट्स आई हैं उसमें तकरीबन 75 रिलीफ कैंप्स ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड हैं जो हेडक्वार्टर 5 कोर पाकिस्तान आर्मी ने रेंजर्स और डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया के साथ मिलकर बनाए हैं। गवर्नमेंट ऑफ सिंध की इसमें नुमाया लीड है और फेडरल गवर्नमेंट के जितने डिपार्टमेंट्स हैं वो उनको सपोर्ट करेंगे। इसके अंदर जो इस वक्त हमारा जो इंफॉर्मेशन मैकेनिज़्म है वो हर 2 घंटे के बाद एनडीएमए की वेबसाइट्स पे और जो नेशनल इमरजेंसी कमेटी बनाई गई है इसके प्लेटफॉर्म से हम तमाम इंफॉर्मेशन ना सिर्फ अपने डिवीजन्स और मिनिस्ट्रीज़ के साथ शेयर कर रहे हैं बल्कि तमाम अपने रिस्पांस पार्टनर्स के साथ जो एनजीओज़ भी हैं, आर्म फोर्सेस के हेडक्वार्टर्स भी हैं, पाकिस्तान नेवी, कोस्ट गार्ड, मरीन्स और जो हमारा ओशनोग्राफिक को देखने वाले इदारे हैं उसको मुसलसल उनसे राब्ते में हैं। पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने जो इस वक्त हमें एडवाइजरीज दिखाई हैं हम इस वक्त जो एयर एविएशन ट्रैफिक है उसके ऊपर कॉशन इम्पोज कर रहे हैं। इस मीटिंग के बाद जो छोटे जहाज़ हैं उनकी मूवमेंट कराची एयरपोर्ट पर बंद कर दी जाएगी। बट ये शाम 5 बजे वाला सेशन होगा, इसके अंदर कमर्शियल एयरक्राफ्ट के लिए जो भी हमारी एडवाइजरीज है फाइनल रिकमेंडेशन की नेशनल अथॉरिटी के सामने लाया जाएगा। हमने जितने 75 ये जो हमारा जो भी एफर्ट हुई है पिछले 2 दिनों में जिसमें हमने लोगों को 62,000 लोगों को महफूज मकामात पर लेकर गए हैं, इसकी तफसील अभी हम मीडिया के साथ शेयर भी कर देंगे। और ये जिन इलाकों में लोग गए हैं वहाँ पर उनकी प्राइम मिनिस्टर की हदायत के मुताबिक उनकी कुक्ड फूड, फर्स्ट एड, मेडिकल सपोर्ट और ड्रिंकिंग वाटर, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, साफ़ पानी की इसके फराहमी को यकीनी बनाया गया है। इस वक्त जो तमाम लोग वहाँ पर रीलोकेट हुए हैं अपने इलाकों से उनका डाटाबेस मुकम्मल तौर पे मरबूत है
तमाम कोऑर्डिनेटेड मैकेनिज्म गवर्नमेंट ऑफ सिंध, PDMA और ज़िली इंतज़ामिया के साथ साथ हमारे फेडरल लेवल पर भी इस हेडक्वार्टर में भी इकट्ठा हो रहा है और हम इसको रिकॉर्ड पर रखे हुए हैं ताकि इसमें कोई लॉ एंड ऑर्डर का कोई ऐसा शिकायत ना हो। और जैसे अगर लैंडफॉल होता है और अगर इसके अंदर ये जो इलाके ज़ेर आब आने का खदशा है, इससे अगर ज़्यादा स्पिल ओवर हुआ तो फिर इसके बाद कुछ इलाकों से हमें इनको एक सेकंड स्टेज रीलोकेशन पर भी ले जाना पड़ेगा, जिसमें हमने हेडक्वार्टर 5 कोर के साथ और ज़िले इंतज़ामिया को इंस्ट्रक्शन जारी कर दी हैं। इस वक्त तमाम लोग महफूज इलाकों में मजबूत शेल्टर्स के अंदर हैं, कंक्रीट स्ट्रक्चर्स में हैं, पब्लिक बिल्डिंग्स में हैं और इनकी मुसलसल निगरानी और निगहदाश्त की जा रही है। जिस तरह हमने बताया कि लैंडफॉल जब इसका साइक्लोन बिपरजॉय का होगा, इसमें सबसे बेहतरीन इसकी हिफाजती इक़दाम सिर्फ रीलोकेशन और एवैक्यूएशन हैं। बाद में जब इसका अगर एक्सटेंडेड रिलीफ की ज़रूरत पड़ी तो हम इन लोगों को फिर वहाँ से रीलोकेट करके मज़ीद महफूज इलाकों पर लेकर जाएंगे। नेक्स्ट प्लीज़। इसमें जो एक आपको बात जो एविएशन के हवाले से है, इसकी इसी तरह के क्वेश्चन हमने नेशनल शिपिंग पर भी इम्पोज किया है। इस वक्त जो हमारा जो सेफ विंड स्पीड्स थी जो छोटे जहाज़ों के लिए 20 नॉट, जो जिना एयरपोर्ट पर आज इस वक्त जो रिपोर्ट है वो तकरीबन 15 से 20 नॉट के दरमियान में है। तो इस वक्त नेशनल अथॉरिटी ने, मिनिस्टर ऑफ क्लाइमेट चेंज ने हमने को डायरेक्टिव दे दिया है एयरपोर्ट मैनेजर्स को कि वो जो छोटे जहाज़ हैं उसके लिए फिलफोर इसको उनकी ट्रैफिक को रोक दें। कमर्शियल एयरक्राफ्ट के लिए हम 5 बजे वाली मीटिंग में आपको कंफर्म कर देंगे या उससे पहले अगर ये इंशाल्लाह we'll try before हम इसको इससे पहले कर देंगे। नेक्स्ट प्लीज। Acha, I just want to say something. I've got a communique speak for 2 minutes in English from some international channels who are also looking at this. That Biparjoy is a clear and present risk that we are managing with confidence and self-reliance right now. But Pakistan's coastline is clearly earmarked for landfall, particularly an area called KT Bandar, part of Thatta district, which is literally located near the tip of our Sir Creek area, near the Sir Creek area, and we are now looking at 15th, which is tomorrow, for actual landfall in that area. The trajectory for cyclone Biparjoy that we had projected is on path. It is going north and it will, it's northeast, and it seems that it will take a hard right even further to east, which means it will go past our mega city of Karachi with a very high population density, but also be able to so we will also then be able to plot how far we need to take our evacuation camps in the coastal areas. We have already instituted 75 evacuation camps in the coastal areas, and we have already moved populations for about 62,000 people through the night yesterday, the last 2 days. Evacuations which are peaceful yet mandatory have been going on. There will be voluntary evacuations carrying on in the city of Karachi, which is sort of not directly in the eye of the storm like the coastal areas we mentioned earlier, like Thatta and Sujawal, but it is certainly going to feel the brunt of high intensity, high velocity winds as well as rainfall. Now there's always a fallout from such heavy cyclonic activity. So all our cities in the south, in the government of Sindh is making sure that they're bracing for this kind of shock. We have prepared well in time despite very restricted resources, and we thank all the international satellite stations that have been cooperating with us, particularly the Bangkok Center, right? And we also have a concerted, coordinated effort being led by Government of Sindh and of course the federal government of Pakistan and government of Balochistan, and all our military and rangers supporting that, our Coast Guard, our naval and maritime officials, as well as 5 corps located in Karachi and all rangers that are in that area. So ranger forces, all forces are deployed in evacuation, prevention and preparedness efforts.
We will be moving towards, we are simultaneously obviously focused on relief efforts because there are 75 evacuation centers, relief centers. So minimal support is being provided. Certainly more is welcome, but I want to take note of the fact that the areas that will face landfall and the brunt of the storm are the same areas that took the major impact of the 2022 mega flood that inundated 1/3 of Pakistan. So it is exactly as I have been speaking all year round. We have seen areas that have barely recovered from the last climate-induced disaster, barely recovered. Their soil is completely saline. There are large pools of water still sitting there. It is below sea level. So it is part of a climate-induced disaster that we are facing again. We will also be facing concerted heat waves, and obviously the ocean temperatures are high. The sea levels are also high. These are all offsets and direct impacts of climate emergencies. I'd no longer call it climate change for the accelerated impacts we face in Pakistan. So I thank you to all the satellite assistance everyone has provided. It is time now to look. In a few days we will be speaking about where we go from here next. Today we are looking at our very basic actions, such as what flights we need to suspend, only small craft so far. We will keep the country and everybody else updated. Our first priority is saving lives and saving lives. Thank you very much. Now.